मैं तो कहती हूँ प्रकृति का नशा करो। प्रकृति से सुंदर और कुछ इस दुनिया में चीज नहीं है। मैं तो पहाड़ों पे जब जाती हूँ ना, तो मैं, मुझे बहुत शौक है, मैं म्यूजिक लगाती हूँ और अपनी मस्ती में नाचती हूँ। और मुझे कोई रीजन नहीं चाहिए, मैं बच्चों की तरह जीती हूँ। मैं हमेशा कहती हूँ मुझे बच्चों की तरह जीना है, कोई दुनिया मुझे जो कहना है कहे। तो कई बार मैं नाचती हूँ तो सब लोगों को लगता है कि लड़की है ना, पी रखी होगी। तो मतलब कोई इंसान तभी खुश रह सकता है, तभी ना सकती जब उसे पिया हो। अरे भाई, मैं कहती हूँ यार, तू मेरे वर्कशॉप में आ, तुझे मैं बताती हूँ बिना पिए कैसे नाचते हैं।